अरुचि कवि चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। चार खुशबू चार रंग प्रोग्राम के अंतर्गत आज हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं आदरणीय राजेश शर्मा जी को, सुबोध चतुर्वेदी जी को, कादम्बरी आर्य जी को एवं सीताराम बघेल जी को। आज हमारे द्वारा इस प्रोग्राम के अंतर्गत आपको गीत, गज़ल, रचना पाठ आदि सुनाया जाएगा। तो प्रस्तुत करते हैं चार खुशबू चार रंग प्रोग्राम। भरवाए परदेशी छालों से पाँव, चलो लौट चलें। दुखियारे तन मन से गीतों के गाँव, चलो लौट चलें, चलो लौट चलें, चलो लौट चलें। मितवा रह जाएगा पाँखों को भींच कहीं, मितवा रह जाएगा पाँखों को भींच कहीं। उड़ता है क्यों मनवा आँखों को मीच कहीं। भीतर तक बींध गया मरुथल का पैनापन, अपने ही बिरवा को आंसू से सींच कहीं। रेतीले टीलों पर क्या देखें छाँव, चलो लौट चलें। रेतीले टीलों पर क्या देखें छाँव, चलो लौट चलें। दुखियारे तन मन से गीतों के गाँव, चलो लौट चलें, चलो लौट चलें। पंक्तियाँ देखें। फिर सागर नयनों में खारापन छोड़ गया, फिर सागर नयनों में खारापन छोड़ गया। धरती को अंबर तक लहरों से जोड़ गया। मौसम की साजिश पर ऐसे मतभेद हुए, जाते जाते माझी पतवारें तोड़ गया। फिर से तूफानों में घिर आई नाव, चलो लौट चलें। दुखियारे तन मन से गीतों के गाँव, चलो लौट चलें, चलो लौट चलें। अंतिम पंक्तियाँ गीत की। कि पलकों से सुधियों की जाने क्या बात हुई, पलकों से सुधियों की जाने क्या बात हुई। तन मन सब भीग गया ऐसी बरसात हुई। सूरज से बदली के टूटे अनुबंध सभी, कांधों पर दिन निकला आँखों में रात हुई। कब तक अंधियारों में भटकेंगे पाँव, चलो लौट चलें। दुखियारे तन मन से गीतों के गाँव, चलो लौट चलें, चलो लौट चलें। भरवाए परदेशी छालों से पाँव, चलो लौट चलें। दुखियारे तन मन से गीतों के गाँव, चलो लौट चलें, चलो लौट चलें, चलो लौट चलें। एक गीत और प्रस्तुत कर रहा हूँ। छोड़ दूंगा द्वार तक कुछ देर तो ठहरो अभी, छोड़ दूंगा द्वार तक कुछ देर तो ठहरो अभी। हे सुवासित वायु मेरी पीर को छूकर जाना, शब्द में बिखरी हुई जागीर
कर जाना। हे सुवासित वायु मेरी पीर को छू कर जाना। हे सुवासित वायु मेरी पीर को छू कर जाना। पंक्तियां देखें। एक मरणासन संवेदन किसी का है अभी। एक मरणासन संवेदन किसी का है अभी। नेह भीगा याद संबोधन किसी का है अभी। एक मरणासन संवेदन किसी का है अभी। नेह भीगा याद संबोधन किसी का है अभी। मन बंधा इस छोर से उस छोर तक जिस बंध से। हे विभाजित वायु, हे विभाजित वायु उस जंजीर को छू कर जाना। शब्द में बिखरी हुई जागीर को छू कर जाना। हे सुवासित वायु मेरी पीर को छू कर जाना। पंक्तियां देखें। एक बिन बरसी घटा को बांध रखना है अभी। एक बिन बरसी घटा को बांध रखना है अभी। एक रसवंती व्यथा का मान रखना है अभी। एक बिन बरसी घटा को बांध रखना है अभी। एक रसवंती व्यथा का मान रखना है अभी। मन सुमन की पंखुरी की कोर से छलका है जो। हे प्रफुल्लित वायु, हे प्रफुल्लित वायु पावन नीर को छू कर जाना। शब्द में बिखरी हुई जागीर को छू कर जाना। हे सुवासित वायु। और अंतिम पंक्तियां गीत की पढ़ रहा हूँ। चार वेदों में भरा आभास लेकर जाइए। क्रौंच वध के बाद का इतिहास लेकर जाइए। चार वेदों में भरा आभास लेकर जाइए। क्रौंच वध के बाद का इतिहास लेकर जाइए। नमस्कार। मेरी कविता जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ शीर्षक है बंद दरवाजे। बेशक बंद कर लो सभी दरवाजे, बस एक खिड़की खुली छोड़ देना। बेशक बंद कर लो सभी दरवाजे, एक खिड़की खुली छोड़ देना, जिससे मैं निहार सकूं, जिससे मैं निहार सकूं आसमान में उड़ती हुई चिड़ियाएँ। मेरे शिथिल हो चुके पैरों में कुछ तो हरकत होगी। बेशक बंद कर लो सभी दरवाजे, एक खिड़की खुली छोड़ देना, जिसमें से झांककर मैं देख सकूं आसमान में उग आई चांद सितारे। कम से कम मेरे अंधेरे जीवन में कुछ तो हो जाएगा उजियारा। बेशक बंद कर लो सभी दरवाजे, एक खिड़की बस खुली छोड़ देना, चारों ओर निहार सकूं जिससे मैं आसमान को, नीले आसमान को झांक सकूं मैं बादलों के पार। उस दुनिया में बादलों का एक ही कतरा काफ़ी है मुझ में हौसला जगाने के लिए। बेशक बंद कर लो सभी दरवाजे, एक खिड़की बस खुली छोड़ देना, जिससे झांककर मैं देख सकूं पेड़ों पर लहराते हुए पत्ते, उनसे आने वाली बयार ही काफ़ी है मुझ में उल्लास जगाने के लिए। बेशक बंद कर लो सभी दरवाजे, बस एक खिड़की खुली छोड़ देना, बस एक खिड़की खुली छोड़ देना, जिससे मैं देख सकूं किसी खंबे में फंसी हुई पतंग को, उसका फड़फड़ाकर छूट जाने का प्रयास काफ़ी है
मुझ में सोया हुआ आत्मविश्वास जगाने के लिए, मुझ में सोया हुआ आत्मविश्वास जगाने के लिए बेशक बंद कर लो सभी दरवाजे, एक खिड़की खुली छोड़ देना। एक और कविता आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। शीर्षक है पड़ोस की खिड़की। कभी पड़ोस की रसोई की खिड़की आमने सामने खुला करती थी। कभी पड़ोस की रसोई की खिड़की आमने सामने खुला करती थी। काम करते हुए चलते फिरते पूछ लिया करते थे एक दूसरे का हालचाल। भुना हुआ बेसन हो अथवा करेला, संवाद को और हवा दे दिया करता था। सुबह से लेकर रात तक पड़ोस के व्यंजनों की महक रिश्तों की डोर को और मजबूत कर देती थी। जब कटोरियों का चलन इधर से उधर होता था, अगले दिन उसके स्वाद, उसकी विधि की चर्चा, मोहल्ले की नई चटपटी खबरों के साथ छोंक के साथ दाल में बघारी जाती थी। बातें करते करते निपट जाया करते थे रसोई के पूरे काम। सर्दियों की धूप में अपनी छत पर बैठे बैठे तोड़ ली जाती थी हरी भरी सब्जियां। कभी ऊन के गोले पूरी छत पर सरकते हुए एक दूसरे से पूछकर नए नए डिजाइन बन जाया करते थे सहयोग से न जाने कितने स्वेटर। अब बंद हो गई है एक रसोई की खिड़की। दोनों के बीच खड़ी हो गई है एक ऊंची दीवार। रसोई की खुशबू सिमट गई है अपने आप में। अब कटोरियों ने चलना फिरना कर दिया है बंद। उस घर में चलते फिरते कोई परछाई भी नहीं दिखती। अब हंसी कोई भी नहीं गूंजती। सभी जैसे हो गए हों नज़र, सजा याफ्ता कैदी हों अपने अपने दायरे में कैद। अजनबी हों आपस में जैसे। अब कोई खिड़की खुली नज़र नहीं आती। एक और कविता आपके सामने छोटी सी पढ़ रही हूँ। उस घर में जाने की इच्छा जब तब अदम्य हो उठती है जहाँ मैंने लांघी थी बचपन की सीढ़ियाँ। छत पर लेटकर देखे थे किशोरावस्था के मधुर सपने। उन सपनों को साथ लिए हुए मन में एक आस लिए हुए एक दिन उसी घर से विदा होकर सदा के लिए हो गई मैं पराई। नया घर था, नया परिवेश, उन सब में उलझ कर रह गई। अब मेरे घर में रहते हैं कुछ अजनबी से चेहरे, जिनमें चाह कर भी मैं आत्मीयता का नाता नहीं ढूंढ पाती। जब भी वहाँ से गुजरती हूँ, गुजरते हुए उस शहर से भी उस घर से नहीं गुजर पाती हूँ मैं, बात गज़ल की हुई है और उम्मीद की हुई है। तो उम्मीद, राख के ढेर में चिंगारी दबी होती है, राख के ढेर में चिंगारी दबी होती है। दिल के कोने में यूं उम्मीद बची होती है, दिल के कोने में यूं उम्मीद बची होती है। शेर अर्ज़ की है, इस तरह याद कोई है मेरे दिल में रोशन, इस तरह याद कोई है मेरे दिल में रोशन। जैसे मंदिर में कहीं जोत जली होती है, जैसे मंदिर में कहीं जोत जली होती है। हाल क्या पूछते हो इश्क के दीवानों का, हाल क्या पूछते हो इश्क के दीवानों का। आग हर सांस में
आग हर सांस में, आँखों में नमी होती है। आग हर सांस में, आँखों में नमी होती है। और फिर तसल्ली, हौसला रख मेरे दिल, दिन बुरे कट जाएंगे। हौसला रख मेरे दिल, दिन बुरे कट जाएंगे। धूप और छाँव से, धूप और छाँव से दुनिया ये बनी होती है। धूप और छाँव से दुनिया ये बनी होती है। इस तरह पास ना हो के बढ़े दूरियां, इस तरह पास ना आओ के बढ़े दूरियां। हद से बढ़ जाए तो, हद से बढ़ जाए तो हर चीज़ बुरी होती है। हद से बढ़ जाए तो हर चीज़ बुरी होती है। और मक्ता, कौन कहता है कि ये बात बहुत छोटी सी, कौन कहता है कि ये बात बहुत छोटी सी। बात बन जाए तो, बात बन जाए तो फिर बात बड़ी होती है। बात बन जाए तो फिर बात बड़ी होती है। और एक मतलब और कुछ शेर फिर। कली के भेस में अक्सर छुपा एक खार होता है। खार यानी कांटा। कली के भेस में छुपकर अक्सर एक खार होता है। न भूलो दोस्तों, दुश्मन बड़ा अय्यार होता है। कनी, न भूलो दोस्तों, दुश्मन बड़ा अय्यार होता है। कहीं चोरी, कहीं डाके, कहीं पे हादसे दंगे। कहीं चोरी, कहीं डाके, कहीं पे हादसे दंगे। पुरानी सब वही खबरें, पुरानी सब वही खबरें, नया अखबार होता है। लबों तक आके टूटा है, लबों तक आके टूटा है मेरी उम्मीद का प्याला। लबों तक आके टूटा है मेरी उम्मीद का प्याला। न जाने क्यों ये मेरे साथ ही हर बार होता है। न जाने क्यों ये मेरे साथ भी हर बार होता है। किनारे साथ देते हैं, न लहरें थाम लेती हैं। किनारे साथ देते हैं, न लहरें थाम लेती हैं। भरोसा हो जिसे खुद पर, भरोसा हो जिसे खुद पर, वही बस पार होता है। न भूलो दोस्तों, दुश्मन बड़ा अय्यार होता है। और एक मतला और 2-3 शेर और। वो जिसने दिल दुखाया है, वो जिसने दिल दुखाया है, तो क्या दूँ मैं दुआ उसको। वो जिसने दिल दुखाया है तो क्या दूँ मैं दुआ उसको। जहाँ जाए न मिल पाए कोई पत्ता हरा उसको। जहाँ जाए न मिल पाए कोई पत्ता हरा उसको। उसे आदत थी, उसे आदत थी सदियों से सभी को हुक्म देने की। उसे आदत थी सदियों से सभी को हुक्म देने की। जुबां खोली किसी ने तो लगा कितना बुरा उसको। जुबां खोली किसी ने तो लगा कितना बुरा उसको। नहीं लौटा कभी फिर शहर से, नहीं लौटा कभी फिर शहर से इस गांव का मुन्ना। नहीं लौटा कभी फिर शहर से इस गांव का मुन्ना। उड़ा कर ले गई देखो ज़माने की हवा उसको। मुझे उसने दिए धोखे, सताया है रुलाया है। मुझे उसने दिए धोखे, सताया है रुलाया है मजबूरी मगर मैं कर नहीं सकती खफा उसको। है मजबूरी मगर मैं कर नहीं सकती खफा उसको। हज़ारों जुल्म सहते हैं, शिकायत हम नहीं करते। हज़ारों जुल्म सहते हैं, शिकायत हम नहीं करते। भले ही काट दो सर को,
भले ही काट दो सर को, बगावत हम। प्रारंभ करता हूँ। खंडकाव्य सुजान का एक अंश। भूमिका में इतना ही है कि सुजान दिल्ली के बादशाह रंगीला शाह की दरबारी नर्तकी थी और कवि घनानंद से इनका प्रेम पल्लवित हुआ, जो बादशाह को बर्दाश्त नहीं हुआ और उनके कारण उनको देश निकाला दिया गया। जब इन्होंने अपनी प्रेयसी को चलने के लिए कहा, बस यहीं से आप इस खंडकाव्य की का अंश सुने कि दरवाजे पर जा सुजान के घनानंद ने दस्तक, दरवाजे पर जा सुजान के घनानंद ने दस्तक, बड़े जोर से दी सुजान का सुनकर घूमा मस्तक, अलसाई सी उठी सहजी दरवाजे तक आई और सहज भाव से देख घनानंद की आंखें पथर आई कि गौर वर्ण पर स्वर्णाभूषण अति जगमगा रहे थे, इतनी थी मदहोश कदम डगमग डगमगा रहे थे, उत्तेजना प्रधान भाव पर कृत्रिम रूप सज्जित था, भारतीय नारी का जिससे गुण गौरव लज्जित था। तो मौन चकित से प्रिय प्रेयसी की सूरत देख रहे थे, पता नहीं किस भाव जगत की मूरत देख रहे थे, एक दूसरे की आंखें आंखों में गड़ी हुई थीं, लेकिन इधर सुजान अपरिचित जैसी खड़ी हुई थी। तो घनानंद बोले, प्रेयसी तुम कैसी झूल रही हो, शायद आज नशे में घनानंद को भूल रही हो, शाह रंगीला की बातों पर बिल्कुल रोष नहीं है, अपने प्यारे घनानंद का शायद होश नहीं है। तो कौन घनानंद, कौन प्रेयसी, कैसे चहक रहे हो, अपने आप प्रेम भाषा में कैसे बहक रहे हो, गुस्ताखी ओ माप हजरते आप कौन, फरमाएं प्रेयसी नहीं वैश्या हूँ मैं जरा होश में आए। गुस्ताखी ओ माप हजरते आप कौन, फरमाएं प्रेयसी नहीं वैश्या हूँ मैं जरा होश में आए। तो नहीं समझ पाया नारी को प्रेम पंथ का योगी, नहीं समझ पाया नारी को प्रेम पंथ का योगी, इतना समझ चुका था जीवन हुआ आज से रोगी। तो घनानंद का प्रेम प्रेयसी ने जब ऐसे तोला, तो श्रृंगारिक कवि अंगारिका आवेशों में यूं बोला, लानत है विलासतामय जीवन में फंसी हुई हो, लानत है विलासतामय जीवन में फंसी हुई हो, पाषाणी मन लिए कुटिल कीचड़ में धंसी हुई हो, विषय वासना आंखों से स्पष्ट किया करती हो, भोले भाले चेहरों को पथभ्रष्ट किया करती। लानत है विलासतामय जीवन में फंसी हुई हो, पाषाणी मन लिए कुटिल कीचड़ में धंसी हुई हो, विषय वासना आंखों से स्पष्ट किया करती हो, भोले भाले चेहरों को पथभ्रष्ट किया करती हो। तो धोखाधड़ी तुम्हारे दैनिक कर्मों की कीड़ा है, धोखाधड़ी तुम्हारे दैनिक कर्मों की कीड़ा है, खो देने हमको तुमने अब उठा लिया बीणा है, वैश्या होकर पतिव्रता की नकल किया करती हो, सुख से जीते जीवन में तुम दखल दिया करती हो। वैश्या होकर पतिव्रता की नकल किया करती हो, सुख से जीते जीवन में तुम दखल दिया करती हो। तो हाँ मैं वैश्या हूँ लेकिन इस समाज के कारण, हाँ मैं वैश्या हूँ लेकिन इस समाज के कारण ऐसी मजबूरी है जिसका कोई नहीं निवारण, नंगा हुआ समाज सुजान अभागिन बनी हुई है, जीवन रूपी चादर भी दुर्दागिन बनी हुई है। तो सब कुछ बोल गई भावों की उठती हुई कतारें, सब कुछ बोल गई भावों की उठती हुई कतारें, दोषारोपण कर समाज पर गाली की बौछारें करती हुई सुजान खो गई अनब्याही चाहों में और भटक गई जीवन की काली चिर विस्मृत राहों में, उन राहों में जहाँ कदम रख इस मंजिल तक आई, बहक रही जिज्ञा से अपनी जीवन कथा सुनाई। मैं भी कभी सोचती थी मेरा भी पावन घर हो, राधा जैसी मैं कान्हा सा श्याम छबीला वर हो, मेरे भी जीवन बकिया की ढंग से रखवाली हो, चतुर चितेरा प्रेम पुजारी कामदेव माली हो, उसकी पत्नी रति सुरत वीणा के तार सजाए, राधा जैसी छवि मेरे तन मन में रम जाए, गौरव हो दाम्पत्य भाव का आंचल में शैशव हो, गौरव हो दाम्पत्य भाव का आंचल में शैशव हो, सती पतिव्रत नारी जैसा मेरा भी वैभव हो। तो जब मानव की छाया तक व्यभिचारी बन जाती है, जब मानव की छाया तक व्यभिचारी बन जाती है, वैश्या धर्म निभाना तब लाचारी बन जाती है। धर्म निभाती हूँ वैश्या का यह कोई दोष नहीं है, होगा कोई घनानंद मुझको तो होश नहीं। धर्म निभाती हूँ वैश्या का यह कोई दोष नहीं है, होगा कोई घनानंद मुझको तो होश नहीं है। तो अकथनीय पीड़ा में कभी पर घनानंद जी खोई,
अकथनीय पीड़ा में कविवर घनानंद जी खोए, चित्त चकित चहुँ दिशा अवलोके, हंसे और फिर रोए, बोले मुझे बना लो अपना, बेबस निर्वासित हूँ, यत्र तत्र सर्वत्र तुम्हारा प्रेमी परिभाषित हूँ, बहते हुए प्रेम सागर में मन पर करो नियंत्रण, स्वीकारो स्वीकारो प्रेयसी प्यारा प्रेम आमंत्रण। तो प्रेम याचना में याचक ने फैला दी थी झोली, रोते हुए प्रेयसी की वाणी दर्शन में बोली कि दुखमय वर्तमान में सुखमय जब अतीत की बातें, दुखमय वर्तमान में सुखमय जब अतीत की बातें, अनायास आती हैं यादें चपल चांदनी रातें, मिट जाते जो व्याकुल होकर आत्मघात करते हैं, बन जाते जो विरह व्यथा को आत्मसात करते हैं, बन जाते जो विरह व्यथा को आत्मसात करते हैं। तो विरह प्रेम का निकष, विरह बिन प्रेम नहीं उभरेगा। दर्शन है कि विरह प्रेम का निकष, विरह बिन प्रेम नहीं उभरेगा। विरह प्रेम का निकष, विरह बिन प्रेम नहीं उभरेगा। और विरह वेदनाओं में व्याकुल प्रेमी भी सुधरेगा। प्रेम पुजारी बाधाओं की क्या परवाह करेगा, प्रेम प्रतिज्ञा का प्रतिपल पल पर निर्वाह करेगा। विरह प्रेमियों का सब कुछ है, जीवन का नायक है। विरह प्रेमियों का सब कुछ है, जीवन का नायक है। प्रबल प्रेमियों की प्रगाढ़ता का भी परिचायक है। उत्कंठा निष्ठा का द्योतक, आकुलता ज्ञापक है। विषम व्यथा की अकट कथा का यह अनुपम वाचक है। तो विरह अग्नि में तपे वियोगी और मुखर जाते हैं। भोगी भक्त और कामी कवि सहज निखर आते हैं। तो मैं परवश भौतिक भोगिन हूँ, तुम बन जाओ योगी, तभी तुम्हारे भाव जगत से मेरी चर्चा होगी, तभी तुम्हारे भाव जगत से मेरी चर्चा होगी। कि कवि वियोग कवि, तभी तुम्हारे भाव जगत से मेरी चर्चा होगी। कि विरह अग्नि प्रेमी मलिनता जला भस्म करती है। विरह अग्नि प्रेमी मलिनता जला भस्म करती है। विकट वासना की बर्बरता दूर खड़ी डरती है। दीवाने दार्शनिक बन गए, देह दिव्य बने हैं। काव्य कला कल्पना क्षेत्र में भव्य वितान तने हैं। कवि वियोग का भोगी, पीड़ा का प्रवीण गायक है। कवि वियोग का भोगी, पीड़ा का प्रवीण गायक है। आंसू क्रय करता विनम्रता का सचमुच वाहक है। आश्रित का अनुरोध और मर्यादित आत्मसमर्पण, सहज भाव से सहज कलम लिख जाती जीवन दर्पण। तो भावों की भव्यता, लालसाओं की लौकिक छवि है। मर्म से परिचिताकर्षक बन जाता हर कवि है। शाश्वत और संवेदक उसकी वाणी हो जाती है। अमर काव्य कवि भाषा जन कल्याणी हो जाती है। तो नित्य विरह की व्याकुलता में मन को बहलाता है। तपे स्वर्ण की भांति तपा वह प्रेमी कहलाता है। तो मत बन जाना आकुलता में तन से मन से रोगी, तभी तुम्हारे भाव जगत से मेरी चर्चा होगी, तभी तुम्हारे भाव जगत से मेरी चर्चा होगी। कि